अरे हंस ये ले सांता क्लॉज का गिफ्ट। अरे ये ले फ्रूट। अरे देख घोंसला। अरे देख कितना सुंदर घोंसला। मोटू और सांता प्लीज मुझे अकेला छोड़ दो। प्रभु जी देखो ये सांता और ये मोटू मुझे क्या क्या देकर मुझे परेशान कर रहे हैं, और एक तुम्हारी वीडियो को लाइक भी नहीं करता, कोई भी है ना सब्सक्राइब करता। प्रभु जी इसका कोई उपाय बताओ। देखो हंस, ये जो लोग तुम्हारी वीडियो देख रहे हैं, देखना है बहुत अच्छे लोग हैं, इस वीडियो को लाइक भी करेंगे और इस चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में जय श्री राम भी लिखेंगे। ये बहुत अच्छे लोग हैं तुम्हारे दोस्त। दोस्तों प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दो और सब्सक्राइब भी कर दो। देखो हंस, ये जो तुम्हारे सामने सांता है असल में सांता नहीं है, भूतिया सांता है। तुम्हें पकड़ कर ले जाएगा और तुम पर सर्कस में काम करवाएगा, इसलिए तुम इसकी तरफ ना जाकर मोटू की तरफ जाओ। ठीक है प्रभु जी, प्रभु श्री राम की जय। ठीक है प्रभु जी मैं जाता हूँ। और हंस रुक जा, तुझको सर्कस में काम कराऊंगा। और मैं मर गया।